नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल ऑटोटेक में आपका स्वागत है। दोस्तों, ये मारुति सुजुकी वैगनआर है, के सीरीज़ इंजन है और यहाँ पे उसका इनबिल्ट सीएनजी है। तो इसमें कस्टमर का कंप्लेंट है कि गाड़ी पेट्रोल में बराबर चलती है, लेकिन सीएनजी में जैसे ही कन्वर्ट होती है तो गाड़ी मिसिंग होती है, उसका सिलेंडर मिसफायर होता है। तो देखते हैं कि इसके अंदर क्या फॉल्ट है। और अपना इग्निशन स्विच ऑन है और यहाँ पे उसका सीएनजी का लाइट ब्लिंक कर रहे हैं। जैसा भी मैं गाड़ी स्टार्ट करूँगा तो आफ्टर सम सेकंड ये सीएनजी में कन्वर्ट हो जाएगा। स्टार्टिंग में पेट्रोल में चलेगा और कन्वर्ट होके वो सीएनजी में जाएगा। तो मैं गाड़ी को करता हूँ स्टार्ट। गाड़ी को मैंने स्टार्ट किया। तो पेट्रोल में देखेंगे तो स्मूथ है गाड़ी। तो इसका पेट्रोल में स्मूथ है एकदम। वो रेस करके भी दिखाता हूँ मैं। लेकिन अभी ये सीएनजी में कन्वर्ट हो गया, उसका आवाज़ आ गया। तो अभी यहाँ पे उसका मिसिंग चालू हो गया। और इसको एक्सीलेट करेंगे तो ये थोड़ा जर्किंग भी करेगी। और यहाँ पे सीएनजी में कन्वर्ट हो गया और सीएनजी में इसका मिसिंग है। और यहाँ पे देखेंगे तो गाड़ी स्टार्ट है, लेकिन यहाँ पे कोई भी चेक लाइट उसका शो नहीं हो रहा है। और स्कैनर पे देखेंगे मारुति इंडियन, ओके। न्यू मेन्यू में जाएंगे। ऑटोमेटिकली सर्च, ओके। सिस्टम सिलेक्शन और इस इंजन कंट्रोल मॉड्यूल चेक करेंगे, ओके। रेड फॉल्ट कोड तो यहाँ पे बता रहा है नो डीटीसी। अभी सीएनजी का देखेंगे। सीएनजी में देखते हैं तो सीएनजी में भी नो डीटीसी, मतलब पेट्रोल और सीएनजी में दोनों में फॉल्ट कोड नहीं आ रहा है, लेकिन गाड़ी मिसिंग है। और ये फॉल्ट अपन मल्टीमीटर और आवाज़ से भी चेक कर सकते हैं। तो दोनों स्टेप आज देखते हैं कि आवाज़ से भी कैसा फॉल्ट को ट्रेस करते हैं। और फॉल्ट को आप स्टेटोस्कोप से भी चेक कर सकते हैं, या फिर आपके पास नहीं रहेगा तो आप अच्छा आवाज़ सुन के भी है ना चेक कर सकते हैं। नॉर्मल भी चेक हो जाएगा। तो गाड़ी स्टार्ट है। तो ये पेट्रोल में ओके है, सीएनजी में मिसिंग हो रहा है। तो अपन सीधा जाएंगे, उसका इंजेक्टर चेक करेंगे। तो इंजेक्टर में एक चीज़ आपको पहचानने वाली है कि इसका साउंड, यहाँ पे जो टक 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 जो नॉकिंग साउंड जो आ रहा है, तो उसको अपने को ट्रेस करने का है कि ये कौन से इंजेक्टर से आ रहा है। तो और इंजेक्टर भी अपन स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे कि जैसा भी मैं 1 नंबर का इंजेक्टर का सॉकेट निकालता हूँ, तो इंजेक्टर का मैंने सॉकेट निकाल लिया ये। तो यहाँ देखेंगे तो यहाँ इसका वाइब्रेशन बढ़ गया और इसका ये नॉकिंग का आवाज़ भी कंटिन्यूसली चालू है। इट मीन्स ये अपना इंजेक्टर काम कर रहा है। तो अपन देखेंगे सेकंड इंजेक्टर, क्योंकि ये 3 सिलेंडर है। तो ये मैंने सेकंड इंजेक्टर खोल लिया इसका सॉकेट। और यहाँ पे देखेंगे तो गाड़ी वाइब्रेशन हो रही है, मतलब ये सिलेंडर भी काम कर रहा है। और यहाँ पे देखेगा तो नॉकिंग अभी भी उसका साउंड कर रहा है। तो देखते हैं थर्ड वाला। और यहाँ पे और एक चीज़ ध्यान में रखने का है कि इसमें जो टक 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 जो आवाज़ आ रहा है,
उसके ऊपर ही मेन उसका रोल है। तो ये टक टक जब तक आवाज़ आएगा तो इसमें समझ जाने का वो इंजेक्टर में प्रॉब्लम है या फिर वो इंजेक्टर फॉल्टी है। तो ये एक टक टक साउंड है। जैसा भी मैं ये थर्ड नंबर निकालूंगा तो यहाँ पे उसका आवाज़ बंद हो गया। रिपीट एक बार दिखाता हूँ, मैंने सॉकेट निकाला है और आवाज़ बंद हो गया। तो वापस एक बार मैं लगाता हूँ, वापस चालू हो गया। वापस सॉकेट निकालूंगा मैं तो ये आवाज़ चला जाएगा, मतलब ये इंजेक्टर फॉल्टी है। और उसमें सप्लाई भी चेक करके दिखाऊंगा मैं, सप्लाई आ रहा है लेकिन ये इंजेक्टर फॉल्टी है। तो मैं इसका सॉकेट निकालता हूँ। जैसा भी सॉकेट निकाल लिया मैंने, ये आवाज़ चला गया। वापस लगाऊंगा, तब तक आवाज़ आएगा। निकाल लिया, आवाज़ गया। और उसमें सप्लाई भी चेक करते हैं। और गाड़ी स्टार्ट है। और यहाँ पे मैं थर्ड नंबर कपलर में टेस्टिंग बल्ब लगाया तो यहाँ पे इसका ब्लिंक कर रहा है। इट मीन्स इसके अंदर करंट आ रहा है। एक में मेन आएगा और एक में पल्स आएगा, मतलब ये अपना सप्लाई ओके। तो मैं देखता हूँ इंजेक्टर रिप्लेस करके। तो मैंने दूसरा एक यूज इंजेक्टर लाया हुआ है, तो देखते हैं कि ये अपना प्रॉब्लम सॉल्व हो रहा है क्या। तो उसमें और एक बार बताता हूँ कि इसके अंदर जैसा भी सॉकेट निकालेंगे तो यहाँ पे उसका वाइब्रेशन होना चाहिए। वाइब्रेशन हो रहा है, इट मीन्स इसके अंदर सप्लाई बराबर है और सिलेंडर सही है। और उसके बाद में भी सॉकेट निकालने के बाद में भी वाइब्रेशन नहीं होता है तो समझ जाने का वो इंजेक्टर का प्रॉब्लम है। इसके पहले आपको वायरिंग चेक करना ज़रूरी है। और यहाँ पे उसका दूसरा स्टेप है कि इसके अंदर साउंड आ रहा है, ये टक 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 आवाज़ है। जैसे भी इंजेक्टर का अपन सॉकेट निकालेंगे तो ये आवाज़ इसका बंद हो जाएगा। मैंने सॉकेट निकाल लिया, आवाज़ बंद हो गया। वापस लगा दिया, चालू हो जाएगा। तो दूसरा इंजेक्टर लगा के देखते हैं। सीएनजी का इंजेक्टर है। तो फाइनली इंजेक्टर का ये खोल लिया मैंने। तो ये अपना थर्ड नंबर इंजेक्टर में प्रॉब्लम था, तो देखते हैं उसको चेंज करके। और यहाँ पे मैंने दूसरा लाया इंजेक्टर, तो उसको लगाते। तो फाइनली जो थर्ड नंबर का इंजेक्टर था पहला वाला फॉल्टी, उसको चेंज कर दिया मैंने। और देखते हैं कि अभी गाड़ी स्टार्ट करने के बाद इसके अंदर जो नॉकिंग का आवाज़ आ रहा है क्या, और जो गाड़ी मिसिंग हो रही थी वो भी प्रॉब्लम सॉल्व हो गया, वो भी देखेंगे। तो इग्निशन स्विच ऑन करते हैं। तो यहाँ पे ब्लिंकिंग कर रही है। जैसे भी गाड़ी स्टार्ट करूँगा तो ये पेट्रोल से सीएनजी में कन्वर्ट हो जाएगी आफ्टर सम सेकेंड। तो गाड़ी को करता हूँ स्टार्ट। गाड़ी स्टार्ट हो गई। गाड़ी पेट्रोल में ओके थी, सीएनजी में सिर्फ मिसिंग कर रही थी। तो देखते हैं कन्वर्ट होता है क्या। तो ये कन्वर्ट हो गया और किट का टक आवाज़ भी आ गया। तो अभी ये अपनी गाड़ी सीएनजी में चली गई है। और ये अपना इंजन भी स्मूथ हो गया। तो इंजन अपना स्टडी है। मैं आपको रेस करके भी दिखाता हूँ। और पहला ये थर्ड नंबर इंजेक्टर का जैसा भी सॉकेट निकालते थे तो गाड़ी वाइब्रेशन नहीं होती थी और उसके अंदर टक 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 का आवाज़ आता था। तो अभी इसका टक टक का आवाज़ बंद हो गया। और यहाँ पे सॉकेट निकालेंगे। सॉकेट निकालने के बाद यहाँ पे इंजन वाइब्रेशन हो रहा है, इसमें से अपना सिलेंडर काम कर रहा है। तो इंजेक्टर फॉल्टी रहता है तो कैसा करने का वो मैंने बताया। और आप स्कैनर नहीं रहेगा तो विदाउट स्कैनर भी ये प्रोसेस को फॉलो कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया रहेगा। जय हिंद दोस्तों।